الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كنت نبيا وإن آدم بين الماء والطين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستو عزیز ساتھیو یہ جو مہینہ ہے ربیع الاول کا مہینہ ہے اور اس مہینے کے متعلق سے پچھلے جمعہ کچھ میں نے باتیں بتائی ہیں تو انہی باتوں کو لے کر آگے چلنا ہے تو میرے اور آپ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی مہینے میں پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کس طرح تھی کچھ تو میں نے پچھلے جمعہ میں بتایا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عجیب پیدائش تھی یعنی حضور جب پیدا ہوئے تو ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو ہماری ختنہ نہیں ہوتی حضور جب پیدا ہوئے تو ختنہ ہو گئے ہے ناپ بھی جو ہے پہلے ہی کٹ کے ہے ناپ بھی جڑا ہوا نہیں ہے ناپ بھی پہلے ہی الگ ہے اور بالکل صاف اور شفاف پیدا ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں آئے نا تو شیطان بڑا رویا اور جو شیطان رویا ہے نا وہ چار مرتبہ رویا ہے بہت زیادہ چیخر چلایا اب ہم کیا سوچتے ہیں ہم نمازیں چھوڑ دے تو ہم نمازیں پڑھتے تو شیطان روتا ہے ایسی نماز جیسی ہماری نماز ہے نا یہ نمازوں کو دیکھ کے شیطان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا شیطان یہ بولتا ہوں گا ایسی نماز تو دن رات پڑھ کوئی فائدہ نہیں ہے کیوں وہ نماز ایسی ہے دو منٹ کی نماز ہے چار رکعت دو منٹ میں ختم جب چار رکعت کم سے کم دس منٹ میں ہوں گی تو شیطان پہ ذرا کچھ اثر ہوگا اب جیسی ہماری ہے ٹک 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 چلے گئے اور جیسی دوسری نماز چلی ہے تو تھوڑے بہت آدمی ہیں بیچارے اللہ نمازوں کو قبول فرمائے ان کی جو سنتیں بھی پڑھ رہے ہیں ورنہ بعض لوگ تو کیا ہے ایک منٹ پہلے آئے سلام پھرتے پھر اور نماز ذرا بڑی بھی ہوگی تو انہیں شکایت بھی رہتی نماز بڑی کیوں کر دیے سجدہ لمبا کیوں کر دیے تو ایسی نماز ہوتا ہے شیطان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا تو شیطان جو رویا ہے نا چار مرتبہ رویا ہے اب تک سب سے پہلے جب رویا چیخر چلایا جب اس کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا جب اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو بیکا جنت سے نکال دیا پہلی مرتبہ دوسری مرتبہ جو رویا ہے شیطان جب اللہ تعالیٰ نے اب آسمان سے زمین پر نیچے اتار دیا کیونکہ جب جنت سے نکلا نا اس نے بھی نہیں سوچا تھا زمین کے بارے میں میں زمین میں آ جاؤں گا لیکن اللہ نے اس کو وہاں سے نکال کر پہلے تو جنت میں سے باہر نکالا آسمانوں پر اب آسمانوں سے نیچے زمین پر پھینک دیا تو دو مرتبہ رویا تیسری مرتبہ اب دیکھو وہ فاصلہ یہ فاصلہ کتنا بڑا ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں سوا لاکھ نبی آئے ہیں کبھی رویا نہیں انہیں حالانکہ اس کو معلوم تھا کبھی نہیں رویا لیکن حضور جب پیدا ہوئے تو حضور کی پیدائش پر پھر رویا تیسری مرتبہ کہ حضور کیوں پیدا ہو گئے کہ حضور اب پیدا ہو گئے تو لوگوں کو معافی بھی ملیں گی اللہ تعالیٰ معاف بھی کریں گے حضور کے صدقے سے اور چوتھی مرتبہ جو رویا ہے وہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی یہ چار مرتبہ شیطان بڑا چیخا چلایا بڑا رویا ہے تو جن کی پیدائش پر شیطان اتنا رویا ہے ہم اسی نبی کے امتی ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں پیدا ہوئے اور جب آپ پیدا ہوئے تو کچھ باتیں تو میں نے بتا دی تھی اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے اور پیدا ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے اگر کپڑا ہٹتا نا چھوٹے تھے تو چھوٹے سے جب گود میں رہتے تھے کپڑا ہٹتا تھا تو آپ روتے تھے اور غیب سے آواز بھی آتی تھی کہ ان کے بدن سے کپڑا نہ ہٹنے پائے جب کپڑا رہتا تو آپ روتے نہیں تھے جیسے کپڑا ہٹتا تو آپ رونے لگتے تھے اور آپ صرف دن میں دودھ پیتے تھے رات میں آپ نے کبھی دودھ نہیں پیا کبھی بھی آپ نے رات میں دودھ نہیں پیا اور ایک اور معجزہ اس ربیع الاول کو آپ پیدا ہوئے آپ کب پیدا ہوئے پیر کا دن ہے اور 571 عیسوی یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا سے جانے کے 571 سال کے بعد آپ پیدا ہوئے پیر کا دن تو اس 571 سے لے کر 572 عیسوی تک 22 اپریل کو تو اس ایک سال کے عرصے میں کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی یہ حضور کا عجیب معجزہ ہے صرف لڑکے پیدا ہوئے کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدائش ہو گئی تو دادا نے آپ کا نام محمد رکھا اور حضرت آمنہ جو آپ کی والدہ ہیں انہوں نے آپ کا نام احمد رکھا تو آپ 9 دن کے ہو گئے 9 دن تک آپ نے دودھ پلایا کن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 دن تک دودھ پیا اپنے والدہ کا بس اس کے بعد چند دن تک جو دودھ پیا وہ صوبیہ یعنی ابو لہب جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا ہیں ان کے ایک باندھی تھی جن کا نام صوبیہ ہے تو ان کا دودھ پیا
तो उस ज़माने में ये तरीका था, जब बच्चा पैदा हो जाता था तो दूसरे लोग बच्चे की परवरिश करते थे, शहर में उसकी परवरिश नहीं होती थी, बल्कि जो गांव देहात के गरीब लोग रहते थे तो उन लोग क्या करते थे, शहर से बच्चे लाते थे, उनकी परवरिश करते थे, उनको पालते थे। जब वो बच्चा ज़रा समझदार हो जाता था, उसकी परवरिश अच्छी हो जाती थी, उसके वालिदैन उसको इनाम देते थे, तो उनका भी काम चल जाता, इनका भी काम चल जाता। और दूसरी बात, जिस औरत ने माँ ने 9 महीने तक बच्चों को रखा है, वो बच्चा पैदा कर दिया तो बहुत बड़ी बात है ना। अब यहाँ तो हमारे यहाँ तो जुल्म है कि बच्चा भी पैदा ही नहीं करना और फिर बच्चों को पूरी ज़िंदगी नहीं पालना, पूरी ज़िंदगी। तो वहाँ ऐसा नहीं था। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 दिन के हो गए, तो कबीला बनू साद एक कबीला है, वो मक्के से 150 किलोमीटर दूर है। तो वहाँ की बहुत सारे कबीले होते थे, तो कुछ कबीले के जो कभी किसी कबीले के कभी किसी कबीले के औरतें आती थी मक्के के अंदर बच्चों को लेने के लिए, शायद कोई बच्चा पैदा हुआ होगा। तो जब वहाँ मालूम हुआ कि भाई बहुत दिन हो गए किसी के बच्चों को ले लेके नहीं आए, चलो भाई औरतें चलेंगी, तो 10 औरतें जमा हुई। तो वह 10 औरतें जमा होकर जैसे जा रही हैं रास्ते में, तो रास्ते में जो हज़रत हलीमा सादियाँ वो भी उनके साथ थी। तो जो हज़रत हलीमा हैं उनकी जो ऊँटनी थी ना, बड़ी कमज़ोर थी, उनके पास एक ऊँटनी थी, एक गधी थी, गधी पर सामान, ऊँटनी पर खुद बैठती थी, तो बड़ी कमज़ोर थी वो। तो वो जो औरतें थी ना, नो उनको बोलती थी, यार तुम्हारी तो ऊँटनी बड़ी कमज़ोर है, तो वैसा कर जब तेरा दिल बोला आराम आराम से आता रहे, हम अगर तेरे साथ जाएंगे तो हम लोगों को भी देर हो जाएगी, हो सकता है कि हमसे पहले दूसरा कबीला वाला कोई चले जाए, वहाँ से बच्चों को लेके आ जाए, तो इसलिए तो हम लोग तो जा रहे हैं तू यहीं चले। कहा ठीक है। अब ये जब यहाँ तक पहुँची, अभी पहुँचे नहीं रास्ते में है, तो तमाम कबीले वाली पहले ही पहुँच गई मक्के के अंदर। जब मक्के में पहुँची तो उन्होंने सबके बच्चे ले लिए जो जो मालदार थे। अब वहाँ देखो अजीब बात, उस वक्त में वहाँ पर 10 बच्चे पैदा हुए, 10 बच्चों में 9 बच्चे मालदार थे और हुजूर जो है अकेले गरीब थे, गरीब घर में पैदा हुए अकेले। अब वो जो 9 औरतें थी ना, 9 औरत 9 बच्चों को लेकर चली गई। उन्होंने देखा ये औरत तो ये बच्चा तो यतीम है, इस बच्चे के वालिद साहब नहीं है, अगर हम इस बच्चे की परवरिश करते हैं तो हमें इनाम कौन देगा, हमें तो इनाम कोई भी नहीं देगा ना, हमें तो इनाम के, वो तो इनाम के वास्ते पाल रही हैं। अब हज़रत हलीमा आराम से होते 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 आराम से आई, जब पूछा तो पता क्या, तो सारे बच्चे तो औरतें ले गई, खाली एक बच्चा है। अब इन्होंने अपने शोहर से कहा, इनका शोहर का नाम है हज़रत हारिस, जो हज़रत हलीमा के जो शोहर हैं उनका नाम है हज़रत हारिस। इन्होंने अपने शोहर से कहा, अगर हम खाली हाथ जाते हैं तो बेइज्जती है हमारी, लोग रुस्वा करेंगे, जलील करेंगे। गए और आगे अब इतनी दूर से चलकर आए हैं, वो 150 किलोमीटर यहाँ से बाइक से कहीं गए तो किसी काम के वास्ते काम नहीं हुआ तो हमारा गुस्सा आ जाता। उन्होंने तो फिर ऊँट पर चल के आए हैं 150 किलोमीटर, तो कितनी परेशानी है। तो उन्होंने कहा कि बच्चा तो है यतीम है, लेकिन अपने शोहर से कहा हो सकता है हम उसी को ले लें, अल्लाह ताला हो सकता है कि उसी की वजह से हमारी ज़िंदगी को बदल दे। कि पहले तो शोहर ने मना किया, नहीं हम नहीं लेते। तो हलीमा ने हज़रत हारिस से कहा चलो एक बार देख तो लेते हैं, एक बार देख तो लें, देखने में क्या हर्ज है, वो बच्चा कैसा है, उसका ख़ानदान कौन है, घर वर कैसा है, ज़रा देख के मालूम हो जाएगा। ठीक है देख लो। गए जब हज़रत हलीमा उनके पास गई हुजूर के पास, हुजूर छोटे से थे, जब हुजूर को देखा तो उनके देखते ही बस आंखों में घर कर गई। हुजूर की जो सूरत थी और हुजूर की जो सीरत थी और हुजूर की जो खूबसूरती थी वो उनके आंखों में बस गई। बस उन्होंने कसम खा ली मैं बच्चों को लेकर जाना है चाहे कुछ भी हो जाए। तो उन्होंने अपने शोहर से कहा कि आप मानो या ना मानो हम बच्चे को लेकर जाएंगे। कह के ठीक है आपकी राज़ी है। तो बच्चों को लेकर जब चले हैं और तो उन्होंने क्या किया, वो शोहर जो थे ना ऊँटी पे आगे बैठे, बीच में हलीमा बैठी, पीछे हुजूर को बिठाया ऐसे तरतीब से। अब ऊँट को चला रहे हैं तो ऊँट चल रहा नहीं। अब ये हैरान है तो ऊँटनी चल रही क्यों नहीं, क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कैसा करो, ये बच्चे को हम पीछे बिठाए ना, बच्चे को बीच में बिठाओ। तो पहले हारिस बैठे, फिर बच्चे को हुजूर को बिठाया, फिर हज़रत हलीमा बैठी, फिर ऊँट को चलाया तो फिर ऊँटनी नहीं चल रही। इवन और परेशान हो गई, ये क्या है? तो उन्होंने कहा कैसा करो, मैं आगे बैठती हूँ तुम पीछे बैठो। फिर क्या किया, हज़रत हलीमा आगे बैठी, हुजूर के बीच में बिठाया और जो उनके छोड़ दे हारिस पीछे बैठे, ऊँटनी को चलाया फिर नहीं चल रहा, परेशान हो गए क्या है? उन्होंने कहा कि हो सकता है कि इस बच्चे के कोई अजीब कमालात हैं, आप ऐसा करो इस बच्चे को आगे बिठाओ। अब बच्चे को आगे बिठाया, हज़रत हलीमा ने गोद में लिया और हज़रत हलीमा के पीछे उनके शोहर बैठे। जब ऐसे इस तरीके से बैठे हुजूर आगे, तो ऊँट खुद ब खुद चल दिया और ऊँटनी की रफ़्तार ऐसी तेज़ हो गई। वो जो थी ना वो पहले आने वाली पहले निकल गई थी, वो एक दिन पहले निकल गई होंगी, तो इनकी ऊँटनी इतनी तेज़ उनको पकड़ लिया। उन लोगों भी हैरान हो गए, भाई तेरी ऊँटने को क्या हो गया, ये तो बड़ी मरियल सी थी, हम तो कुछ पीछे छोड़ के आए थे, कब तू मक्के गई, कब बच्चों को लेकर आ गई, ये क्या हुआ, सवारी बदल दी क्या? मैंने कहा कि सवारी नहीं, बल्कि जो इसके ऊपर सवार है ना उन्हें बदल दिया है, सवार को बदल दिया है, सवार बदल गया है। तो हुजूर को लेकर
जो है अपने कबीले में कबीले बनू साथ था वहाँ चली गई। तो वहाँ जब गई तो उनकी जो घर में बकरियाँ थी, पहले कारोबार क्या था, बकरियाँ पालते थे, ऊँट पालते थे, भेड़ पालते थे, दुम्बे पालते थे, यही कारोबार था। जिसके बाद उस ज़माने में सबसे ज़्यादा बकरियाँ भेड़ ऊँट होते थे वो सबसे ज़्यादा मालदार। अब तो ऐसा नहीं है, अब तो बैंक में जिसके पास पैसे ज़्यादा हैं, अब तो जो आदमी घर बकरी पालता उसको जानते बेकार आदमी है। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर बुखारी की रिवायत है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, हुजूर ने फरमाया कोई नबी ऐसे नहीं है कि जिस नबी ने बकरी ना चराई हो, कोई नबी ऐसे नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रुपये में बकरी चराते थे, 2 रुपये दिन में बकरी चराते थे हुजूर, 2 किरात, उनको 2 किरात बोलते। अब 2 किरात बोलते किसी को समझ में नहीं आता, 2 रुपये समझे, 2 रुपये एक दिन हुजूर को बोलते थे 2 रुपये लो और हमारी बकरी को चला कर ले कर आओ। तो हुजूर सुबह से शाम तक बकरियाँ चरा कर लाते थे, क्योंकि बकरियाँ चराने में आजीज़ी है। क्योंकि आप भैंस को मार सकते हो, ऊँट को मार सकते हो, आप गाय को मार सकते हो, लेकिन बकरी को नहीं मार सकते, बड़ी कमज़ोर रहती है, ज़रा ज़ोर से मारे तो हाथ पैर टूट जाते बकरी के। और बकरी जो है चैन से एक जगह नहीं बैठती, यहाँ घास हरी है फिर भी इधर भागती उधर भागती। तो जो आदमी बकरियों को कंट्रोल कर लिया ना, वो बहुत चीज़ों को कंट्रोल कर सकता है। जिसने बकरियों को कंट्रोल नहीं करा उन्हें कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि बकरियाँ जो है ना एक जगह से कभी नहीं चरती हैं। इसलिए तब देखो तुम, किसी घर में बकरी रहती तो उसके गले में लंबी रस्सी डालते उसके यहाँ बांध देते और उन्हें पूरा फिर के चरती रहती। वैसा गाय भैंस को देखो आप, गाय भैंस के गले में छोटी रस्सी रहती, तो ये अजीब है। तो हुजूर ने फरमाया कि कोई नबी ऐसे नहीं है जिस नबी से अल्लाह ताला ने बकरी ना चराई हो, क्योंकि बकरी चराने से आदमी के अंदर आजीज़ी पैदा होती है, तवाज़ो पैदा होती है, इनके सारे बर्दाश्त का एक मादा पैदा होता है, गुस्सा ख़त्म होता है। अब तो मैं कहता हूँ जिसको ज़्यादा गुस्सा आ रहा है ना उसको बकरी दे दो, बकरी चरा। अगर बकरी पर गुस्सा कंट्रोल कर लिया तो इन्हें इंसानों पर भी गुस्सा कंट्रोल कर लेगा। बकरी पर गुस्सा कंट्रोल नहीं हुआ इन्हें कुछ नहीं कर सकता फिर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर में गए ना, तो उनके घर में बड़ी कमज़ोर सी बकरियाँ थी। अब जैसे हुजूर वहाँ पर गए तो बकरियों के जो थन थे ना वो भर गए, और बकरियों ने, ये रात को वहाँ पहुँचे होंगे तो सुबह जब इनके शोर उठे, जब इन्होंने बकरियों के दूध को निकाला तो बर्तन जो है ना घर के सारे भर गए, बर्तन घर के भर गए, परेशान हो गए, ये क्या हुआ, दूध बेचना शुरू कर दिया। दूध बेचा तो थोड़े दिन के अंदर बदल गए, मालदार हो गए थोड़े दिन के अंदर। अब जो उन कबीले में ना ये बात मशहूर हो गई कि हलीमा की बकरियाँ बड़ी ज़्यादा दूध देती हैं, तो लोग आपस में बोलते थे भाई जहाँ हलीमा की बकरियाँ जाती हैं ना वहीं अपनी बकरियों को ले लेके जाओ, वो एज घास खिलाओ। अब इन्होंने भी अपनी बकरियों को वहाँ लेके जा रहे हैं, वो एज घास खिला रहे हैं, वो तोड़ के घास खिला रहे हैं तो बकरी दूध नहीं आती। वो हो रहे हैं हैरान हो गए, ये क्या बात है भाई, हम भी वो एज खेत में वो एज घास खिला रहे हैं, हमारी बकरियाँ वो दूध नहीं दे रही, तुम्हारी बकरियाँ क्यों दूध दे रही हैं। तो ये तो हुजूर का करिश्मा था। अब जब हुजूर आए ना, उस ज़माने में लाइट का तो सिस्टम नहीं था, जब रात होती थी ना हुजूर का चेहरा तो बड़ा चाँद की तरह चमकता था, तो उनका जो घर था ना वो रोशन हो जाता था रात में। तो जो औरतें थी ना वो बोलती थी कि तू घर में कौन सा चिराग जलाती है, हमारे पास तो बड़े बड़े चिराग हैं फिर भी हमारे घर की रोशनी घर में नहीं होती, लेकिन तेरे घर की रोशनी जो है घर से बाहर आती है, ये क्या है। जब एक दिन उन लोगों ने आकर देखा, उन औरतों ने आकर देखा, तो उन्होंने कहा कि मेरे घर में कोई चिराग नहीं है, मेरे घर में ये बच्चा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो चेहरा था ना वो इतना रोशन था, और उस चेहरे से ऐसी रोशनी निकलती थी कि उनका घर भी जो है पूरा रोशन हो जाता था। इसलिए हज़रत आयशा फरमाती हैं, ये बुखारी की रिवायत है, आयशा फरमाती हैं कि जब हमारे घर में सुई खुजाती ना, पहले तो मशीन का सिस्टम नहीं था ना भाई, मशीन से कपड़े सिल दिए, ऐसा नहीं, पहले तो सुई से सीते थे बड़े आराम से, तो वो सुई को कहीं भी दीवारों में लगा देते थे। तो हज़रत आयशा फरमाती है जब हमारी सुई घूम जाती थी तो मैं हुजूर को बुला के लेकर आती थी, हुजूर आओ। जब हुजूर आते तो हुजूर का चेहरा इतना रोशन हो जाता था कि उस रोशनी से, हुजूर की जो नूरानियत थी, हुजूर की चेहरे की रोशनी थी, उस रोशनी से मैं रात में सुई ढूंढ लेती थी हुजूर का इतना। इसलिए शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हुस्न को बनाया ना, खूबसूरती को बनाया, हुस्न को बनाया, तो उसके 100 हिस्से करें, 100 हिस्से, 100 हिस्से में से 99 हिस्से एक तरफ कर दिए, 99 एक तरफ कर दिए, एक हिस्से को लिया। अब एक हिस्से में से 2 टुकड़े करें, 2 टुकड़े करके एक टुकड़ा पूरी दुनिया को दिया, क़यामत तक जितने लोग आएंगे ये उस टुकड़ा जो है वो टुकड़ा कर दिया कि ये खूबसूरती इनके दरमियान तकसीम कर दी अल्लाह ने। अभी आधी जो बची है ना ये सिर्फ आधी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दी, समझा, अल्लाह ने 100 हिस्से करे, 100 हिस्से में से 99 को अलग रखा, एक को लिया, एक में से 2 टुकड़े करे, एक टुकड़े को पूरी दुनिया को दिया, एक टुकड़े को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दिया। जो इधर 99 है ना, ये 99 पूरा जो खूबसूरती है वो अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी। इतनी खूबसूरत है हमारे। अभी इंशाल्लाह आइंदा या उसके अगले जो मैं हुज़ूर के मौजज़ात पर बताऊँगा, मैं हुज़ूर के मौजज़ात क्या हैं। तो जब इनके घर में आए तो उनका घर रोशन हो गया,
बकरियाँ भी चल रही हैं, बकरा दो दिन के दिन बदल गए। अब जब ये हर छः महीने के बाद हुजूर को मक्के ले जाती थी, वाली साहब से मिलाने, वल्ला से मिलाने मक्के ले जाती थी हर छः महीने के बाद। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 4 साल हुई, जो हज़रत हलीमा है ना, उनका एक बेटा था, उनका नाम था अब्दुल्ला, और उनकी 2 बेटियाँ थी, एक का नाम शीमा है, एक का नाम अनीसा है। 2 बेटियाँ, एक बेटा, और चौथे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 4 रहते थे। तो एक दिन देखा कि उनके अब्दुल्ला और शीमा और अनीसा सब के सब जो है हुजूर को भी लेकर जाते थे वो बकरियाँ चराने। तो एक दिन देखा कि शीमा, अनीसा और अब्दुल्ला वो भाग कर आ रहे हैं और घबराए हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमारे भाई का एक आदमी, 2 आदमी ने कत्ल कर दिया, हमारे भाई को 2 आदमी ने मार दिया है। अब ये भी हैरान हो गए, ये क्या हुआ। जब देखा थोड़ी देर के बाद हुजूर आ रहे हैं, हुजूर आए तो ठीक ठाक है, कुछ भी नहीं। तो हज़रत हलीमा ने पूछा, तुमने ये क्यों कहा हमारे भाई का कत्ल कर दिया है। को कहा कि हमने देखा है, शीमा ने कहा, जो हज़रत हलीमा की बेटी थी, उन्होंने कहा कि हमारे सामने हमने देखा 2 आदमी आए ऊपर से, उन्होंने इनको लिटाया और यहाँ से चीर दिया, और चीर कर यहाँ से दिल को निकाल लिया। बस ये मंजर देखना हम भाग कर आ गए। तो हुजूर ने फरमाया बाद में, इस वक्त तो हुजूर को भी समझ में नहीं आया, हुजूर ने कहा कुछ भी नहीं, 2 आदमी आए थे मेरे को मालूम लेकिन मुझे नहीं मालूम। तो हुजूर ने बाद में फरमाया कि वो 2 आदमी कौन थे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम, 2 कौन थे फरिश्ते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन दोनों फरिश्तों को इसलिए भेजा कि आने के बाद इनके दिल को यहाँ से निकाले। और हमारे दिल के अंदर ना एक छोटा टुकड़ा होता है गोश्त का, वो छोटा टुकड़ा वो होता है जिस टुकड़े पर शैतान असर करता है, जहाँ शैतान रहता है, यानी शैतान एक जगह बनाई हुई है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम ने आकर उस टुकड़े को निकाल कर वहाँ से फेंक दिया। ये पहली मरतबा हुजूर का शक का सदर, इसको शक का सदर बोलते हैं, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चाक किया गया पहली मरतबा। दूसरी मरतबा, ये पहली मरतबा कब, जब 4 साल के हैं, दूसरी मरतबा जब आप 10 साल के हुए, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को इस तरह निकाल कर उस शैतान का जो टुकड़ा था, लोथड़ा था, उसको निकाल दिया गया। तीसरी मरतबा जब आपको नबूवत मिली, जब आप गार हिरा में थे, तो गार हिरा में जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, फिर आपके सीने को चीरा गया, सीना चाक किया और चाकर दिल को निकाला। फिर चौथी मरतबा जब आप जो है मेराज पर गए, 4 मरतबा जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीनों को चाक किया गया है। और फिर हुजूर फरमाते दिखाते ना, कोई निशान भी नहीं था, ये अल्लाह का करिश्मा है, मौजीज़ा है। तो उन्होंने कहा कि हमारे भाई को कत्ल कर दिया, इनको भी समझ में नहीं आया। तो यह जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल से उस चीज़ को निकाल दिया जहाँ शैतान असर करता है। तो एक दिन बकरे चराने जाते थे रोज़, तो एक दिन क्या हुआ, हज़रत हलीमा ने कहा कि तुम चले जाओ, अपनी बेटी से कहा, शीमा से, अनीसा से और अब्दुल्ला से, तुम चले जाओ और मोहम्मद को घर पर ही छोड़ दो, उनको नको लेके जाओ। अब ये घर में से तो बोलकर चली गई, लेकिन घर के बाहर जाकर बकरियाँ भोंच, ये वहीं बैठ गए तीनों भी और रोने लगे। तो थोड़ी देर के बाद हज़रत हलीमा बाहर आई, तो क्या हुआ, क्यों नहीं जा रही हैं। मैंने कहा ना चली जाओ, कि नहीं नहीं हम अगर जाएंगे तो मोहम्मद को लेकर जाएंगे, मोहम्मद के बिना नहीं जाएंगे हम। कहा क्यों, ये तो छोटे हैं ना, इनको लेकर इनको तो ये तुम चले जाओ। नहीं नहीं हम इनको लेकर जाएंगे, इनके बिना नहीं जाएंगे। तो हज़रत हलीमा ने पूछा कि इनको ले जाने की वजह क्या है। कहा कि अगर हम इनको लेकर जाते हैं ना रोज़ाना, तो हमारे साथ 3 काम होते हैं। सबसे पहले काम, जो भी हमारे पास से गुजरता है वो हमारे भाई मोहम्मद की तारीफ करता है, वो हमारे भाई मोहम्मद की, कोई आदमी ऐसा नहीं है जो हमारे पास से गुजरता हो और तारीफ ना करे, हर आदमी इनकी तारीफ करता है, हर आदमी इनकी तारीफ करता है। दूसरी बात क्या है कि जहाँ हम मोहम्मद के साथ रहते हैं, एक बादल हमारे ऊपर साया करता है, वो पहाड़ी इलाका है, यहाँ तो हम लोग छत के नीचे बैठे हैं तो भी गर्मी होती है, और वह पहाड़ का इलाका, पहाड़ी इलाका है, कितनी गर्मी रहती होंगी। तो उन्होंने फरमाया कि जब हम जहाँ जहाँ इनके साथ होते हैं, तो इनके सर पर एक बादल बादल होता है, जब हम इनको ले कर जाते तो हम धूप में होते हैं, इनको लेके जाते तो अच्छा सुकून से छाए में बैठते हैं, बादल के साए में। और तीसरा जो मौजूदा वो ये है कि हमारी बकरियाँ इधर उधर नहीं फिरती, मैंने बताया ना अभी, बकरियाँ इधर भागती इधर, तो हम जहाँ मोहम्मद को ले जाते बकरियाँ हमारे पीछे पीछे आती हैं, बकरियाँ हमारे पीछे, बकरियाँ कहीं नहीं जाती। जब इनको लेके जाते हैं तो बकरियों को मारकर और बुलाने की ज़रूरत नहीं है, बकरियाँ खुद ब खुद हमारे पीछे पीछे आ जाती, इसलिए हम मोहम्मद के बिना नहीं जाएंगे, जाएंगे तो मोहम्मद के साथ जाएंगे। जब 4 साल के हुए ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हज़रत हलीमा एक दिन इनको मेले में लेकर गई, ताइफ एक जगह है, तो ताइफ में मेला लगता था, तो मेले में लेकर गई। तो मेले में उस वक्त ना नुजूमी होते थे, वो लोगों को हाथ देख कर बताते थे, लोगों को हाथ देख कर ये है वो है। तो एक आदमी ऐसा हाथ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ देखा हलीमा ने, उसी को नुजूमी को, तो उसने हाथ देखा और हाथ देखकर कहा, एकदम चीखा चिल्ला अपने लोगों से कहा कि इस आदमी को कत्ल कर दो, इस बच्चों को कत्ल कर दो, अगर ये बच्चा ज़िंदा रहा तो हमारे दिन को ख़त्म कर देगा, क्योंकि ये तो आखिरी नबी है। जब उसने ये कहा ना, लोगों ने उससे पूछा कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, तो हज़रत हलीमा ने फरमाया, अलविदा व निहाय की रिवायत है, हज़रत हलीमा ने फरमाया कि वो आदमी इतना कहा, जब लोगों ने उससे पूछा नुजूमी से कहाँ है वो आदमी, तो इतने में वो आदमी पागल हो गया। वो जो पादरी था
जो जिसने बताया कि इसको कत्ल कर दो, लोग उससे पूछना है, तो बताने से पहले वो आज पागल हो गया और पागल होने के बाद वहीं मर गया वो। अब पहले तो ये हुआ, पहले एक बात क्या हुआ कि सीनों को चाक किया गया और हज़रत हलीमा की बेटी ने अपनी आंखों से देखा। दूसरा बात यह हुआ तो इसके बाद हलीमा घबरा गई, कहीं ऐसा ना हो कि ये बच्चा तो अजीब है, ये बच्चे से हमारे घर में भी जो है बरकतें आई हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कुछ और हो जाए तो हम जो है इस बच्चे को ज़्यादा दिन बर्दाश्त नहीं कर सकते। अपने शोहर से कहा कि ऐसा कर, हम इस बच्चे को ले जाकर उनको दे देते हैं वापस, अब हम आगे इसको नहीं पाल सकते, कहीं कुछ हुआ तो कल के दिन हमारे ऊपर परेशानी आएगी। तो हज़रत हलीमा रहे रज़ी अल्लाह, तो हज़रत हलीमा जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर इनके पास आ गई। अब हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बहन है ना वो शीमा है, तो जंग हुनैन हुई, जंग हुनैन, तो जंग हुनैन के मौके पर बहुत सारा माल आया मुसलमानों को। कितना माल आया? 6,000 कैदी आए, यानी एक कबीला था तो उस कबीले पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग हुनैन हुई ना, इसमें 13 सहाबी शहीद हुए, तो जंग हुनैन के अंदर ना 6,000 कैदी कैद हुए और 40,000 बकरियाँ और 24,000 ऊँट, और हज़रत शीमा और इनके शोहर जो है ना वो भी कैद में आ गए और इनको ले लेके आ गए। जब हज़रत शीमा को मालूम हुआ कि हज़रत शीमा जो है ना उनको छोटे से खिलाती थी, और खिलाने वक्त कहती थी अल्लाहुम्मा अबकिलना मोहम्मद, या अल्लाह मेरे मोहम्मद को बाकी रख, मेरे मोहम्मद को इज्जत दे, यानी मेरे भाई मोहम्मद को इज्जत दे, मेरे भाई मोहम्मद को बाकी रख और इनको जो है अजमत दे, बुलंद मर्तबा अता फरम, इस तरह दुआ देती थी वो अल्लाहुम्मा अबकिलना मोहम्मद। तो जब ये बड़े हो गए, या हज़रत हलीमा की जो बेटियाँ शीमा बड़ी हो गई, इनकी शादियाँ हो गई, इनके जो शोहर थे वो जंग हुनैन में कैद होकर आ गए। जब जंग हुनैन में कैद होकर आ गए और इधर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है नबूवत मिल चुकी थी उस वक्त, तो हज़रत शीमा को मालूम हुआ ये मोहम्मद तो वही है मेरे भाई, तो साहबा से कहा कि मुझे हुजूर से मिलने दिया जाए। तो साहबा ने कहा कि आप कौन हो, आपको क्यों मिलने दिया? कहा कि ये मेरे भाई हैं, मैं इनकी बहन हूँ। तो साहबा ने हुजूर से फरमाया कि एक औरत आई है, वो ये कहती है मैं आपकी बहन हूँ, आप मेरे भाई हो। तो हुजूर ने फरमाया कि मेरी तो कोई बहन नहीं है, ये कौन है? कहा कि नहीं, वो मेरे भाई हैं, मुझे उनसे मिलने दिया जाए। तो उनके हुजूर के पास आई हज़रत शीमा, तो हुजूर ने भी पहचाना नहीं, हुजूर तो 4 साल के थे। तो हज़रत शीमा ने कहा कि तुम मुझे भूल गए, मैंने आपके आपने मेरे उंगली पर एक जगह काटा था, आज भी वो काटने का निशान है। तो उन्होंने उंगली को दिखाया कि मैं शीमा हूँ और ये पहचान है। जब उन्होंने दिखाया तो हुजूर को याद आ गया, हाँ बचपन में मैंने आपको काटा था। तो हुजूर को जब याद आ गया, जब हुजूर आए हुजूर के पास, तो हुजूर ने अपने कंधे से चादर को उतारा, उस चादर को बिछाया और उस पर उनको बिठाया। उसके बाद फरमाया बोल तो क्या बोलते हो? तो उन्होंने कहा कि मेरे कैदी, मेरे कबीले के 6,000 कैदी कैद होकर आए हैं और 40,000 बकरियाँ, 24,000 ऊँट, और मेरे शोहर भी कैद में हैं, मैं उनको छुड़ाने आई हूँ। तो हुजूर ने शाहबा से मशवरा किया, मशवरा करने के बाद इनके जुमले पर अपनी बहन के लिए, अपनी बहन की इज्जत की खातिर, अपनी बहन की खुशी के लिए सबको आज़ाद कर दे जाओ। और यहाँ तो लोग बहनों को पूरी जायदाद खा के बैठे हैं, यहाँ बहन के लिए सबको आज़ाद कर दिया, साहबा से मशवरा किया और सबको आज़ाद कर दिया। तो इस तरह जो है ना, अब 4 साल के हो गए, 4 साल के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा के पास आ गए हज़रत आमना के पास। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 साल हज़रत आमना के पास रहे, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के हो गए, तो हज़रत आमिना जो है अपने, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने मायके चले गए मदीना, कि बहुत दिन हो गए हैं, ये भी 6 साल के हो गए, कभी मिले नहीं है, मैं अपने मायके में इनको मिला लेके लेके आती हूँ। तो गए और वहाँ पर सिर्फ 1 महीना रहे। जब 1 महीना वहाँ पर हो गया, तो हज़रत आमना इनको लेकर आई थी हुजूर को, तो रास्ते में इनका इंतकाल हो गया। तो आपके साथ आपकी एक खादिमा थी उम्मे अमन, जो भी साथ में थी, तो रास्ते में हज़रत आमना की तबीयत ख़राब हुई और इंतकाल हो गया मकाम अबवा पर। वहीं जो है किस तरह उन्होंने वो पथरीली ज़मीन थी, किस तरह कब्र बनाई होंगी, किस तरह दफन किया, वो आज तक किसी को समझ में नहीं आया कि वहाँ कौन होंगे, कोई भी नहीं थे साथ में। हुजूर थे 6 साल के और हज़रत उम्मे अमन थी, तो उन्होंने वहीं पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालिदा हैं हज़रत आमना, उनको वहीं पर दफन किया और आ गए हुजूर के साथ। अब जब आ गए तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब देख के हैरान हो गए, वो कहाँ हैं? तो मालूम हुआ कि इंतकाल हो चुका है, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने आराम आराम से हुजूर के साए को उठाया। कि इनकी परवरिश के लिए कोई आदमी यह ना कह पाए मैंने परवरिश की है, बल्कि अल्लाह ताला खुद फरमाए कि मैंने इनकी परवरिश की है, मैंने इनकी परवरिश की है, और अल्लाह तबारक व तआला ने पैगाम दिया है, हुजूर ने यह पैगाम दिया है कि मैं बिना माँ के बिना बाप के परवरिश पा सकता हूँ, तो तुम लोग भी बिना परवरिश बिना माँ बाप के परवरिश पा सकते हो अल्लाह के भरोसे पर। जब आप 8 साल के हुए तो दादा का भी इंतकाल हो गया, 8 साल के हुए, लेकिन दादा के इंतकाल जब होने वाला था तो दादा ने अपने बेटे अब्दुल मुत्तलिब को बुलाया, अबू तालिब को बुलाया, जो हज़रत अली के और हज़रत जाफ़र तैयार के वालिद साहब हैं, हज़रत अली के वालिद साहब अबू तालिब, उनको बुलाया, उन्होंने कहा कि अब इनकी ज़िम्मेदारी, मेरा इंतकाल होने वाला है तो अब इनकी ज़िम्मेदारी आपकी है, आपको इनको पालना है। तो इनका इंतकाल हो गया तो अबू तालिब के पास रहे। तो हज़रत अबू तालिब जो थे ना बड़े गरीब थे, वो
उनके घर में तो कुछ भी नहीं था, गरीब थे वो। अब वो सोच रहे थे मैं इनकी परवरिश कैसे करूँ, क्योंकि हज़रत अली जो थे ना वो गरीब घर से थे। अब उन्होंने सोचा मैं इनकी परवरिश कैसे करूँगा। तो अबू तालिब जब खाना खाने बैठते और दस्तरखान लगता, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठते और जब उनके घर के लोग खाते तो पूरा खाना खा लेते, खाने के बाद भी वो खाने इतना ही बाकी रहता। उससे पहले पेट भरने की नौबत, पेट नहीं भर रहा, और फ़क्र फाके की नौबत आ गई है, परेशान है, रोटी रोटी को मोहताज है। लेकिन जब कुछ दिन के बाद, कुछ दिन के बाद उन्होंने इस बात पर गौर किया कि भाई ये क्या बात है, पहले हम लोग तो जो है आधे लोग भी जो है आधा पेट भी नहीं भरता था, आधे लोग खाते थे आधे नहीं, खाना ख़त्म हो जाता था, ये क्या बात है। जब उन्होंने गौर किया तो मालूम हुआ ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत है, मोहम्मद की बरकत है। तो उन्होंने उसके बाद से ऐलान किया कि आज के बाद हम जब भी खाना खाएंगे तो मोहम्मद हमारे दस्तरखान पर होना चाहिए, अगर मोहम्मद नहीं है तो हम खाने नहीं खाएंगे। कितनी मरतबा ऐसा हुआ खाना आ गया और सब खानदान के लोग बैठे हुए, हुजूर बकरी चराने गए हैं, तो जब तक हुजूर नहीं आते थे तो खाने नहीं खाते थे, जब हुजूर आते तो खाना खाते थे। ये अबू तालिब ने जब मौजज़ात देखे तो अबू तालिब ने जो है आपकी परवरिश की। और इसी तरह एक मरतबा मक्के के अंदर ना कहत आ गया, कहत, बारिश नहीं आ रही थी। अब तो देखो अल्लाह ताला ने ऐसा इंतज़ाम कर दिया है, लोगों को ऐसी अकल दी है कि बोर खोद कर नीचे से पानी निकाल लेते, पहले अगर पानी आएगा तो बारिश, उसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था पानी का, कोई दूसरा रास्ता नहीं। बारिश बंद हो गई, बारिश जब नहीं आती, उस वक्त नहीं आती थी बारिश, तो कहत साली शुरू हो जाती थी, ज़मीन से गल्ला नहीं उगता था। तो बारिश नहीं आ रही तो अबू तालिब जो तो मक्के के सरदार थे, तो तमाम लोग जमा हुए और अबू तालिब के पास आए कि बारिश नहीं आ रही है, आप ज़रा दुआ कर दें। उन्होंने दुआ की, कुछ भी नहीं हुआ। तो क्या करें, मोहम्मद को लिए, उनको मालूम था कि हमारे दस्तरखान पर बैठते हैं तो दस्तरखान में बरकत होती है, तो मैं इनके वसीले से दुआ मांगूंगा। तो अबू तालिब जो है उनको मक्के के अंदर लेके चले गए काबे के पास, तो काबे से टिक लगाई, अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह हमारे खातिर नहीं, इस बच्चे के खातिर तो बारिश बरसा, इस बच्चे के तो मैंने इतने मौजज़ात देखे हैं, ये बच्चा हमारे दस्तरखान पर बैठता है तो घर में बरकतें हो जाती हैं, घर रोशन रहता है, चिराग की ज़रूरत नहीं है, ये बच्चा मुझे मालूम है कोई बड़ा आदमी बनेगा, ये बच्चा बहुत कीमती बच्चा है, इस बच्चे के सदक़े से वो दुआ मांग रहे थे। तो दुआ पूरी नहीं होती तो अल्लाह तबारक व तआला ने बादल बरसाए और बादल बने और अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ौरन बारिश को बरसाना शुरू कर दिया, यानी हुजूर के वसीले से उन्होंने दुआ मांगी अबू तालिब ने, तो पूरे मक्के के अंदर बारिश आ गई। तो इसी तरह एक मरतबा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल के हुए तो गुरबत तो थी, ऐसा नहीं कि हुजूर आ गए तो पूरे दिन ही बदल गए, थोड़े थोड़े मौजज़ात तो थे, गुरबत थी, तो अबू तालिब इनको छोड़कर कहीं नहीं जाते थे। तो एक मरतबा अबू तालिब ने हुजूर से कहा कि आप यहीं रहो मक्के के अंदर, मैं ज़रा एक काफिले के साथ जाकर कुछ तिजारत करके लेके आता हूँ। तो वो ऊँट पर बैठ गए, जब ऊँट पर बैठ गए, ऊँट को चलाया तो ऊँट चल रहा नहीं, पीछे मुड़कर देखा तो नकेल जो थी ना वो हुजूर ने पकड़ी हुई थी। हुजूर ने एक ही जुमला कहा, हुजूर ने कहा अगर आज मेरे वालिद साहब जिंदा होते तो मेरे साथ ये ना होता, मैं अपने वालिद साहब से कहता ना मुझे लेके चल तो वो लेके चलते, लेकिन आज मेरे वालिद साहब नहीं है तो आप इसलिए आज कह रहे हो कि मेरे साथ मत चल। तो अबू तालिब की आंखों में आंसू आ गए, तो अबू तालिब ने उठाया और अपने साथ बिठाया और लेके चल दिए। जब लेके चले तो मकाम बसरा, मुल्क शाम से पहले एक मकाम जगह है बसरा उसका नाम है, तो वहाँ पर एक गिरजाघर था, बड़ा चर्च था, गिरजाघर था, तो वहाँ पर एक पादरी रहता था चर्च के ऊपर। तो एक दिन वो चर्च के ऊपर टहल रहा था पादरी, तो उसने देखा कि काफिला आ रहा है। जब काफिला जिधर आता है तो जितने भी दरख्त हैं ना वो दरख्त तमाम के तमाम यूँ झुक जाते हैं उनके ऊपर, यूँ झुक जाते हैं। तो किसी ने महसूस नहीं किया, इसने महसूस किया ये बात, अपने चर्च के ऊपर से देख रहा है कि, और उस पादरी का नाम था बुहैरा, उस पादरी का नाम बुहैरा है, तो उसने देखा कि ये काफिला आ रहा है और जो दरख्त है ना वो दरख्त ऐसा साया कर रहे हैं, अब उन्हें भी हैरान है ये क्या है। लेकिन जब उसने देखा और अपनी किताबों को खोल के देखा तो मालूम हुआ ये वाकयात तो उसके साथ होंगे जो आखिरी नबी हैं, ये वाकयात तो उसके साथ होंगे और तो कोई ऐसा नहीं है, हो सकता है इस काफिले में वही आदमी है। जब उसने गौर किया तो देखा कि पत्थर भी उनको सलाम कर रहे हैं, पत्थर भी सलाम कर रहे हैं, उसने महसूस किया। अब ये चीज़ तो वही पढ़ सकता ना जो आदमी इल्म वाला है, अब जो आदमी जिसके पास इल्म नहीं जो जाहिल है वो आदमी क्या इन चीज़ों पर गौर करेगा। तो वो तो तौरात का इंजील का हाफिज था, जब उसने ये चीज़ देखी कि पत्थर इनके सलाम कर रहे हैं और दरख्त इन पर झुक रहे हैं, तो महसूस किया कि इस काफिले के अंदर वो आखिरी नबी हैं। तो फौरन आया और काफिले से आने से पहले, अब तक ये काफिला हर महीने आता था, ऐसा नहीं पहली बार आए, ये आता था लेकिन किससे बात भी नहीं करता था इन्हें। अब जब इसने देखा कि काफिला आ रहा, तो काफिले के आने से पहले अपने गिरजाघर से बाहर खड़ा हो गया आकर बुहैरा, और उनसे कहा कि तुम सबकी दावत है मेरे घर पर, शाम को मेरे घर आ जाओ। अब उन लोगों भी हैरान हो गए, अबू तालिब ये क्या बात है भाई, इन्हें तो हमारे को यहाँ ये चर्च के बाजू में ठहरने भी नहीं देता, कहता यहाँ से निकल जाओ, लेकिन आज हमारी दावत कर रहा है, अजीब बात है। तो अबू तालिब जो है पूरे काफिले को लेकर उनके घर पर शाम को चले गए।
अब जो काफ़िले का सामान था, तो काफ़िले वालों ने कहा भाई सामान यहाँ पर है ना, तो सामान के पास एक आदमी को होना ज़रूरी है, तो हुजूर को यहाँ पर छोड़ दो, मोहम्मद को यहाँ पर छोड़ दो, छोटा बच्चा है, बच्चों को नहीं लेके जाते थे ना, इनको भी नहीं लेके जा रहे थे, तो वो ज़िद करे तो ले लेके आए, तो बच्चों को ऐसा करो सामान के पास छोड़ दो, सामान की हिफाजत करेंगे, ऊँटों की हिफाजत करेंगे, हम लोग जाके ज़रा खा के आएंगे। अब वहाँ चले गए, अब वो खाना खा रहे हैं, अभी अपनी किताबें लेकर किताबें पढ़ रहा, उनको चेहरा देख रहा सबका, क्योंकि जो किताबों में लिखा हुआ था मिला रहा परेशान हो गया, कहा यार ये तो पूरे लोग जो है खाना खा रहे हैं उनके चेहरों को मिला रहा, तो वो चेहरा मिल रहा क्यों नहीं, अगर चेहरा नहीं मिल रहा वो आदमी इनके अंदर नहीं है जो आखिरी नबी है, तो पत्थर इनको काय को सलाम कर रहे, दरख्त काय को झुक रहे, तो उन्होंने कहा भाई रुको खाना में नको खाओ, बहुत खाली खाना रुको, ये बताओ पहले पूरे लोग आगे नहीं आगे, उन्होंने कहा कि सब आगे, नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता, कोई तो है बाकी पूरे तो नहीं आए, तो उनमें से एक आदमी ने कहा भाई एक बच्चा है वो नहीं आया, उसको हम सामान के पास छोड़ कर आए, तो उसने अपने दिल में कहा अरे वो बच्चे के पास ही दावत करा मैं, और बच्चों को बुला के लेके आओ, तो बच्चे को बुला के लेके आए, तो जब हुजूर आ गए तो हुजूर को जब देखा और उन किताबों को मिलाया तो फौरन पहचान गया, अरे ये तो वो तो आखिरी नबी है, ये तो वही है, तो उन सबको वहाँ पर छोड़ा, तो अबू तालिब को बुलाया, तो मक्के के सरदार तुम्हारे काफिले के सरदार कौन है, कहा कि ये हैं, तो ले लेके उनको दोनों को घर में चले गए, स्पेशल खाना बना उनको खिलाया, तो अबू तालिब से कहा ये कौन है, कहा कि मेरे बेटे हैं, कहा हो ही नहीं सकता ये तुम्हारे बेटे हैं, ये हो ही नहीं सकता ये तुम्हारे बेटे हैं, हमारी किताब कहती है कि इनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया, वालदा का भी इंतकाल हो गया, अबू तालिब भी हैरान हो गए, फिर तुम्हारा कैसा मालूम हुआ, ये हमारी किताब में है, कहा हमें तो नहीं मालूम, ये आखिरी नबी है, अबू तालिब भी हैरान हो गए, वो नबी क्या होता, हम पहली बार सुने सो है नबी क्या होता, तो उन्होंने बताया कि नबी वो होते हैं कि जिनको पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो है जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुँचाते हैं, वो नबी है, वही नाजिल होती है और ही वो नबी है, तो अबू तालिब ने कहा भाई हमने तो कभी गौर नहीं किया ये नबी है, तो इनकी पहचान क्या है, उनका कपड़े उतारो, और इनके पीछे एक मोहर होंगी ज़रूर, ऐसा नहीं हो सकता, तो कपड़े उतारे हुजूर के, तो देखा पीछे मोहर थी, तो अबू तालिब भी समझ गए, तो उसने मोहर को बोसा दिया, जो बुहैरा था उसने मोहर को बोसा दिया और आपके कदम मुबारक को चूमा और कहा कि मैं आप पर ईमान लाता हूँ, आप आखिरी नबी है, और कहा अबू तालिब से अगर तुम इनको आगे लेकर जाओगे ना मुल्क शाम के अंदर, तो यहूदी इनका दुश्मन है, इनको कतल कर देंगे, आप ऐसा करो इनको वापस ले लेके चले जाओ, अगर आगे गए जिस तरह मैंने पहचान लिया मेरी बात पर यकीन हुआ नहीं, हाँ यकीन हुआ, तो इसी तरह वो लोग भी इनको पहचानते हैं, लेकिन मैं तो इनके खैर ख्वाह हूँ, लेकिन हर आदमी इनको खैर ख्वाह नहीं मिलेगा, आप ऐसा करें इनको वापस ले जाए, तो उन्होंने वहाँ पर चंद आदमियों को वापस लिया और ले जाकर जो है वापस भेजा दिया कि इनको ले लेकर जाओ, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है फिर वापस मक्के के अंदर आ गए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अब कहीं भी नहीं गए और ना अबू तालिब जाने देते थे, भाई एक मरतबा ले लेके गई वहीं से एक आदमी मिल गया, और बचपन में भी एक आदमी कत्ल करने को वास्ते कहा तो उनको मालूम तो था लेकिन समझ में नहीं आ रहा था ये क्या है। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 साल के हुए, जब 15 साल के हुए तो अबू तालिब से अपने चाचा से कहा कि घर में बड़ी गुर्बत है, तो आप मुझे इजाज़त दें, आप मुझे कहीं जाने नहीं देते, मुझे भी जरा जाने दे कहीं, मैं भी ज़रा तिजारत करूँगा। तो अबू तालिब ने कहा ठीक है जाओ, लेकिन मुल्क शाम नहीं जाना, तो क्योंकि मुल्क शाम जो है ना ये नबियों की जगह है, तमाम अक्सर नबी जो आए हैं मुल्क शाम के अंदर है, आज भी तमाम सबसे ज़्यादा नबियों की कदर जो कब्र मुबारक है नबियों की अंबिया कराम की वो मुल्क शाम के अंदर है। तो कहा मुल्क शाम के अंदर रख के जाओ, क्योंकि इल्म का खजाना है मुल्क शाम, यहाँ बड़े बड़े आलिम मौजूद हैं, ये लोग आपको पहचानते हैं। उसने मना भी किया था बुहैरा ने कि मुल्क शाम नहीं जाना, तो हुजूर से कहा अबू तालिब ने मुल्क शाम नहीं जाओ, कहीं भी जाना है जाओ, तो ये यमन गए। तो आपके दो दोस्त थे बचपन के, एक का नाम था अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा एक का नाम, और दूसरे का नाम था कैस बिन साहिब। ये हुजूर के दो दोस्त थे, अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा एक का नाम, दूसरे का नाम कैस बिन साहिब। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो दोस्त थे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बोलते ना हम सादिक थे, अमीन थे, मशहूर हुए, तो मशहूर इनकी वजह से हुए। वो किस तरह हुए, तो इनके साथ जो थे ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है तिजारत के लिए जाते थे, अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा के साथ और कैस बिन साहिब के साथ जाते थे। तो एक मरतबा सफ़र से आ रहे थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तिजारत का थोड़ा सामान अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा के पास था, तो अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा ने हुजूर से कहा कि आपको वो सामान मेरे पास है, तो हुजूर ने फरमाया कि ठीक है रहना, तो मैं आपके घर आके ले लेता हूँ। उनका नहीं नहीं आपको फिर आप वहाँ जाओगे कब आओगे, आप ऐसा करो रुको मैं सामान लेके अभी तुरंत आता हूँ आपके पास। हुजूर ने कहा कि ठीक है मैं यहीं पर हूँ आप जाके लेके आओ। जब वो अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा घर को गए तो उनके वालिद साहब ने कोई काम बता दिया, क्योंकि वो भी 14-15 साल के थे, तो वो काम पर वहाँ पर चले गए। आए तक शाम हो गई, शाम आए तो रात को सो गए, सुबह उठे फिर भूल गए, तीसरे दिन तो 4 दिन हो गए। जब 4 दिन हो गए तो 4 दिन के बाद इनको याद आया, अरे मैं तो हुजूर को मोहम्मद को ये बोल के आया था आपकी मेरे पास अमानत है वो सामान लेकर जाओ। इन्होंने वो सामान लिया, अब इनको नहीं मालूम था, उनके घर गए, घर पूछा कहाँ है भाई, वो तो 4-5 दिन से नहीं आए, तुम्हारे साथ गए थे कहाँ हैं, हमें भी नहीं मालूम। अभी हैरान हो गए, इनको
दिल में खुद ब खुद ख्याल आया, हो सकता है शायद वहाँ हुजूर, जब वहाँ गए तो देखा कि जहाँ ये छोड़कर गए थे 4 दिन पहले, हुजूर वहीं पर ठहरे हुए हैं और हुजूर की उम्र सिर्फ 15 साल है, वहीं पर ठहरे हुए। तो उन्होंने इस वक्त कहा कि आप सादिक हैं, आप सच्चे हैं, तो यहाँ से आप मशहूर हुए कि आप सादिक हैं, अमीन हैं। जब ये मशहूर हुए, अब इन्होंने पूरे काफिले वालों को बताया, पूरे कबीले वालों को पूरे मक्के के अंदर बता दें, इस आदमी ने मेरे लिए 3 दिन तक इंतज़ार किया है। इन्होंने कहा, हुजूर ने फरमाया, हुजूर ने उनसे कुछ भी नहीं कहा जब मुलाकात हुई, हुजूर ने सिर्फ इतना अल्फाज, हदीस में हुजूर ने इतना कहा कि आपने तो मुझे परेशानी में डाल दिया था, बस इतना कहा हुजूर ने। ये नहीं कहा भाई तू कहाँ चला गया था 4 दिन के बाद। यहाँ तो आदमी अगर फ़ोन करता है भाई कहाँ है, मैं 5 मिनट मारो, 5 मिनट में आया तो ठीक है ना, तूने चला गया था, 5 मिनट तुम्हारा इंतजार कर, तुम नहीं आए मैं आ गया आ, तो यहाँ तो यह हाल है। तो इसने मशहूर किया, अब्दुल्ला बिन अबी हमसा ने पूरे मक्के के अंदर मशहूर किया कि हुजूर ने मेरा 4 दिन तक इंतज़ार किया है और ये सादिक और अमीन है, हम इनके साथ तिजारत के लिए जाते थे। अब ये खबर उड़ती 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 खदीजा, हज़रत खदीजा को पहुँच गई। अब तक तो हुजूर जो है छोटे छोटे तिजारत कर रहे थे, छोटे छोटे। अब हुजूर जो है, जब हज़रत खदीजा को खबर पहुँची तो हज़रत खदीजा क्या करती थी, बड़े उनका तो बड़ा काम था, तो बहुत सारे लोगों को अपना सामान लेकर भेजती थी, मुल्क शाम बेच कर आते थे वो। तो हज़रत खदीजा को जब मालूम हुआ कि भाई अब कोई सादिक और अमीन है, तो हज़रत खदीजा ने किसी के ज़रिए से उनसे पूछा कि वो मेरा सामान लेके जाना चाहते हैं क्या। तो अबू तालिब तक बात पहुँची तो अबू तालिब ने कहा कि खदीजा चाहती हैं कि तुम उनका सामान लेकर जाओ, क्योंकि तुम सादिक और अमीन हो, तुम सच्चे हो, अमानतदार हो। तो हुजूर ने कहा कि ठीक है मैं चला जाता हूँ, लेकिन उनका सामान जाना कहाँ है, मुल्क शाम, मुल्क शाम से बचा रहे। तो अब्दुल मुत्तलिब फिर परेशान हो गए, तो मुल्क शाम तो जाना नहीं है। तो हुजूर ने फरमाया कि मैं बड़ा हो गया हूँ, मेरी उम्र 25 साल है, अगर मैं जाऊँगा तो कोई ऐसा हर्ज नहीं है। कहा कि ठीक है ज़रा देख के जाओ। तो हज़रत खदीजा का सामान लेकर आप मुल्क शाम गए, और आपके साथ हज़रत खदीजा के खादिम थे जिनका नाम था मैसरा, वो गए और उनसे फरमा दिया कि ये इस वक्त मक्के के अंदर बड़े काबिल तारीफ़ और काबिल रश्क इंसान है और बुलंद मरतबे वाले हैं, तुम्हें इनकी इताअत करनी है, इनकी इताअत जैसा ये कहें इनकी हर बात मानना है। ठीक है, जब उनके साथ गए तो रास्ते में एक और राहिब मिला उनको। तो रास्ते में जब जा रहे थे ना, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के पास बैठे टेक लगाकर, जब दरख्त के पास टेक लगाकर बैठे, दरख्त आपके साथ आपके ऊपर झुक गया। अब जब झुक गया तो वहाँ भी एक गिरजाघर था और उसका नाम था नस्तूरा, जो गिरजाघर का जो पादरी था, राहिब था, उसका नाम था नस्तूरा। जब उसने देखा कि ऐसा झुक गया, दरख्त झुक गया है, तो उसकी किताबों में लिखा हुआ था इंजील में कि इस ये दरख्त जो था ना, वो दरख्त बड़ा अजीब दरख्त था, वो तो लिखा हुआ था कि इस दरख्त के नीचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बैठे हैं, इनके बाद इस दरख्त के नीचे जो बैठेगा वो आखिरी नबी होगा। वो तो वहाँ से देखता था, वो रोज़ाना वहाँ से उन्हें देखता था कि ईसा अलैहिस्सलाम को यहाँ से अब गए जो 600 साल हो गए हैं और अब तक इस दरख्त के नीचे कोई नहीं बैठा है। तो उसने ड्यूटी लगाई हुई थी, जो भी नस्ल दर नस्ल आते थे लोग देखते थे इस दरख्त के नीचे। अब जो नस्तूरा था राहिब, उसने देख लिया कि हुजूर दरख्त के नीचे बैठे, तो भाग कर आया हुजूर के पास, आए थे हुजूर के कदम मुबारक चूमा और फरमाया कि आप आखिरी नबी हैं। वो हुजूर की समझ में नहीं आ रहा मैं नबी हूँ बल्कि, तो हुजूर ने खुद कहा कि भाई ये क्या बात कर रहे हैं आप। कहा कि आप अपने कपड़े उतारो, आपके यहाँ मोहर नबूत है। तो देखा कि पीछे मोहर नबूत थी। मोहर नबूत कैसी रहती थी, बालों का गुच्छा रहता था बस, ऐसा नहीं कोई स्टंप मार दिया बल्कि, हम लोगों का समझ स्टंप मार दिया बल्कि ऐसा नहीं, बल्कि इस जगह पर गहरे बाल रहते थे, गहरे वो बाल भी ऐसे रहते थे, कोई खींचे निकाले तो निकलते नहीं थे वो, क्योंकि मोहर नबूत है। तो नस्तूरा ने जब देखा कि उनके कदम वारक को चूमा और कहा मैं आप पर ईमान लाता हूँ और कहा कि आप जल्दी नबी बनने वाले हैं, लोग आपके दुश्मन बनेंगे, सारी चीज़ें बताई। तो जब मुल्क शाम से वापस आए तो काफ़ी फ़ायदा हुआ। आज हज़रत खदीजा को इतना फ़ायदा हुआ कि आज से पहले हज़रत खदीजा को इतना फ़ायदा नहीं हुआ था, कभी भी इतना फ़ायदा नहीं हुआ। तो हज़रत खदीजा भी खुश हो गई। तो हज़रत खदीजा ने अपने जो ग़ुलाम था मैसरा, उनसे पूछा भाई रास्ते के कुछ वाक़यात बताओ। तो उन्होंने सब वाक़यात बताए, कहा कि हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ है और एक सबसे बड़ा जो हमारे साथ मौजज़ा है वो तो ये है कि हम जहाँ जाते हैं हुजूर के ऊपर तो एक बादल साया करता है और जिस दरख्त के जहाँ बैठने की भी जगह नहीं होती वहाँ भी साया आ जाता है। दरख्त अगर इधर झुका हुआ है हम लोग इधर बैठ के तो दरख्त इधर आ जाता। और एक आदमी ने तो नस्तूरा, उसका नाम उत्तला, ये दी है कि तुम नबी बनने वाले हो। तो हज़रत खदीजा बड़ी मुतासिर हुई। तो हज़रत खदीजा जो थी ना, उनकी एक जानने वाली थी सहेली, उनका नाम था नफीसा बिनत मुनब्बा उनका नाम था। तो उन्होंने कहा कि आप ऐसा करो मोहम्मद से मेरी शादी की बात चलाओ। और खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो है ना, वो दो शोहर से बेवा हैं, पहले इनके दो शोहर का इंतकाल हो चुका है, दो शोर से विवाह है। तो बात चलाई तो हुजूर से कहा, हुजूर ने कहा कि भाई अब्दुल मुत्तलिब से पूछें, वाली साहब नहीं है चाचा को बोल रहे हैं, यहाँ वाली साहब है तो बेटा पूछ के राजी नहीं है। भाई मैं इन्हें खुद रिश्ता लेके आ रहे। पहले क्या होता था, वाली साहब रिश्ता लेके आते थे, वालदा खाला फूफ पोता है रिश्ता लेके आते थे। अब क्या है,
बेटा बेटी खुद रिश्ता लेके आती है हमारे सबके वास्ते कि मुझे वो लड़का पसंद है, वो लड़की पसंद है, वहाँ मेरी शादी करो, नहीं तो मेरी जेब में चूहे मारने की दवाई है, वो खा के मर जा तू। ये हाल है आजकल। तो हुजूर ने कहा फरमाया मेरे चाचा से पूछो। तो अब्दुल मुत्तलिब से जो पूछा, अब्दुल मुत्तलिब तो खुश हो गए, ये तो मक्की की बड़ी औरत है और हर सरदार चाहता है कि मेरी शादी इनसे हो। दो तलाक होने नहीं, दो मर्तबा बेवा और दो शोहर इंतकाल हो चुके हैं, फिर भी हर सरदार ये चाहता है कि मेरी शादी उनसे, क्योंकि तो मालदार थी। जब हुजूर को रिश्ता आया तो अबू तालिब ने हाँ कर दी, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है निकाह हुआ। तो अबू तालिब ने आपका निकाह पढ़ाया और आपका निकाह का जो मेहर था ना, काश की बात हमें समझ में आ जाए। आजकल तो हमारे मेहर कितने हैं, 5,000, ज़्यादा था 11,000 बस उत्तज, क्योंकि हमारी नज़रों में किसी की बेटी की कोई कीमत नहीं है। हमने जब किसी की बेटी की इतनी कम कीमत लगाई है तो कल आने वाले दिन हमारी बेटी की भी इतनी ही कीमत लगाएगा। तो पता है कितना मेहर। हालांकि उस वक्त तो इस्लाम नहीं था, शरीयत कुछ भी नहीं थी। तो अब्दुल मुत्तलिब ने अबू तालिब ने कहा कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहर अदा कर रहा हूँ। कितने मेहर? 20 ऊँट। अब लगा ले, अब वो एक ऊँट कितने का है? 2-3 लाख का एक ऊँट है, 2-3 लाख का एक ऊँट है, ये तो 500 लाख है। तो अबू तालिब ने कहा कि मैं मेहर अदा करूँगा, मेहर के 20 ऊँट है। तो अबू तालिब ने निकाह पढ़ाया और वलीमा किया और 20 ऊँट मेहर के अदा किए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी जो है वो हुजूर से हो गई। जब हुजूर से हो गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा के साथ 25 साल तक रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल है और हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल है। और हज़रत खदीजा की जब वफ़ात हुई तो आप 25 साल के और हो गए, तो आप 50 साल के हो गए। यानी जब आप 50 साल के हो गए, जब हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ, हज़रत खदीजा का इंतकाल होने से पहले, यानी आज जब किसी का बीवी का इंतकाल हो जाता है उन्हें खुश होता है और दुआ भी मांगता है मेरी बीवी कभी इंतकाल हो जाए, कब मर जाए। कई को अखलाक अच्छे नहीं है, हमारे अखलाक अच्छे नहीं है, इसलिए हमारी बीवी हमारे ऊपर हावी है, इसलिए हमारी बीवी हमारे मुखालिफ है, इसलिए हमारे बच्चे हमारी बीवी बात नहीं मानी, क्योंकि मेरे अखलाक अच्छे नहीं है। हुजूर के अखलाक ऐसे थे कि जब बीवी का इंतकाल हुआ जिस साल, हुजूर ने उस साल का नाम आमुल हुस्न रख दिया, ये गम का साल है, ये मेरे लिए बड़ा गम का साल है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हज़रत खदीजा को याद करते रहते थे, हज़रत खदीजा को। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती है कि मुझे किसी भी बीवी पर इतनी गैरत नहीं आती थी जितनी गैरत हज़रत खदीजा पर आती थी। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने उनका नाम लेते थे बार बार। और हुजूर जब घर में बकरी काटते थे, कभी कभी ऐसा मौका आता था जब बकरा या बकरी घर में काटते थे, ऊँट काटते थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बिलाल को बुलाते और फरमाते कि फलां औरत हज़रत खदीजा की सहेली है, ये गोश्त ले लेकर जाओ और उनकी सहेली का घर देकर आओ। आज तो अगर कोई आदमी ऐसा बोल दे तो सबसे पहले इसकी दुश्मन इसकी बीवी बन जाती कि मेरी सहेली उसी तरह क्या ताल्लुक है भाई। हुस्न अखलाक भी आजकल किसी को पसंद नहीं है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सहेलियों को, हज़रत खदीजा की सहेलियों का घर जो है खाना भिजाते थे उनके इंतकाल के बाद। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस साल इंतकाल हुआ खदीजा का, हुजूर ने उस साल का नाम आमुल हुस्न रख दिया। पहले अबू तालिब का इंतकाल हुआ जो आपके चचा हैं, जब तक आपके चचा थे तो किसी की हिम्मत नहीं होती थी वो हुजूर को तो तकलीफ़ पहुँचाए, हुजूर को परेशान करे। तो अबू तालिब का इंतकाल हुआ, तो अबू तालिब के इंतकाल के 3 महीने के बाद हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ। तो हुजूर ने उस साल का नाम आमुल हुस्न रख दिया, ये मेरे लिए गम का साल है, ये मेरे लिए बड़ा गम का साल है। इसलिए हुजूर ने फरमाया मेरे पास 2 मौके ऐसे आए हैं, मैं बड़ा परेशान हुआ। एक ताइफ में गया जब ताइफ वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म किया, और दूसरा जब अबू तालिब का इंतकाल हुआ और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का इंतकाल हुआ। तो फरमाया कि 2 मौके ऐसे आए हैं मेरे पास कि मैं इन 2 मौक़ों पर बड़ा परेशान हुआ, मुझे बड़ी तकलीफ हुई ये 2 मौके पर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब शादी हज़रत खदीजा से हो गई तो दिन बदल गए, क्योंकि हज़रत खदीजा अमीर थी, मालदार थी। तो उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा के अंदर तशरीफ़ ले जाते रोज़ाना, गार हिरा के अंदर खाना लेके जाते, वहीं खाते और वहीं रहते, वहीं सोते, वहीं आराम करते, रात में घर को आते, बस रोज़ाना जाते वहाँ आराम करते। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो 3 साल तक ख्वाब आते थे, ख्वाब यानी जो नबी होते हैं ना उनके नबूवत से पहले अल्लाह तबारक व तआला कोई ऐसी हिकमत बनाते ताकि लोगों को मालूम हो। तो उनको ख्वाब आते थे हुजूर को, जो ख्वाब रात में आते थे दिन में वो ख्वाब सच हो जाते थे, जो ख्वाब रात में आया दिन में वो ख्वाब सच हो गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पूरा पूरा दिन गार हिरा में चले जाते थे। तो गार हिरा में बैठे हुए थे, एक दिन जिब्राइल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ोर से दबाया और वही उतर गई और ज़ोर से दबाकर कहा कि इकरा। तो हुजूर ने फरमाया कि माना भी कारी हूँ, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं तो उम्मी हूँ, पढ़ा लिखना नहीं जानता हूँ। तो जिब्राइल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ज़ोर से दबाया, यहाँ सीने से पकड़कर ज़ोर से दबाया। जब ज़ोर से दबाया और जिब्राइल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप इन अल्फाज़ों को पढ़े, तो फौरन जब उन्होंने बताया इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इकरा व रब्बुकल अकरमुल लज़ी अल्लमा बिल क़लम, 5 आयत उतरी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 आयत उतार दी और 5 आयत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है उतर गई, आपको याद हो गई। उसके बाद आप घर को आ गए तो आपको बहुत जाड़ा लगा, घबराहट हुई, कपकपी तारी हुई, क्योंकि हुज़ूर के ऊपर जब वही आती थी तो आप कांप जाते थे, आप
आप कांप जाते थे और आप कप कप आते थे, जाड़ा सर्दी बुखार और पूरा बदन जो है पसीने से तरबतर हो जाता था, गीला हो जाता था। जब हुजूर घर को आए, हज़रत खदीजा ने देखा तो हज़रत खदीजा के एक भाई थे, चचाजाद भाई थे, जिनका नाम वरका बिन नौफल है, तो उनको बुलाया। वो 100 साल से ऊपर के थे, वो तौरात इंजील के हाफिज़ थे, वो ईसाई के बड़े आलिम थे। उनको बुलाया तो बुलाकर कहा कि मेरे शोहर, इनको देखो क्या हो गया है। तो उनकी जो ये थी ना भौं, यहाँ पर आई हुई थी, आँख खुलती नहीं थी। उन्होंने कहा कि मेरी भौं को हटाओ। कभी वो हटाते नहीं थे, क्योंकि वो ईसाइत पर जिस तरह होने चाहिए थे इसी तरह आलिम थे। हमारे जैसे नहीं थे, वो हमारे जैसे नालायक नहीं थे, तो वो किसी को देखते नहीं थे, अल्लाह अल्लाह में लगे रहते थे। उन्होंने कहा कि इनको हटाओ। जब उन्होंने हटाया, देखा तो फ़ौरन देखते ही पहचान लिया, जो मैंने किताबों में पढ़ा ये आखिरी नबी है। खदीजा मुबारक हो कि तुम्हारे शोहर जो नबी बन चुके हैं। इनके पास जो आज आए हैं वो कोई आम इंसान नहीं आए, बल्कि वो जिब्राईल अलैहिस्सलाम वो हैं जो हमारे ईसा के पास आए और मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए। ये नबी बन चुके हैं, तो आप नबी बन चुके हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलबिदाय व निहाय की रिवायत, हुजूर ने फरमाया कि वो आदमी जिसने मुझे सबसे पहले देखा, जिसने मुझे सबसे पहले खबर दी कि आप नबी बन चुके हो, वरका बिन नौफल, मैंने उसको अपनी आँखों से जब मेराज पर गया तो जन्नत में देखा। अभी आप नबी बने हैं, सिर्फ उसने कहा है कि आप नबी हो, खुशखबरी हो, सिर्फ खुशखबरी दी है और खुश हुआ है, जन्नत में चला गया। यानी सबसे पहले हुजूर ईमान लाए, नहीं हुजूर जो सबसे पहले जो आप पर आप नबी बने, नबूवत के बाद सबसे पहले जो ईमान लाई वो औरत है, हज़रत खदीजा ने। नबूवत के बाद सबसे पहले हुजूर को देखा खदीजा ने। हुजूर का नबी बनने के बाद सबसे पहले कुरान सुना खदीजा ने। हुजूर का नबी बनने के बाद सबसे पहले जो कलमा पढ़ा वो खदीजा ने। और हुजूर की नबूवत के बाद खिदमत किया वो खदीजा ने। औरत को तो इतना बड़ा मकाम मिल गया है, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी का जन्नत में जाना तो बड़ा मुश्किल है, लेकिन औरत का जन्नत में जाना बड़ा आसान है। ये बुखारी की रिवायत है। तो साहबा ने पूछा कि रसूलल्लाह क्या कि औरत का जन्नत में जाना बड़ा आसान है क्या? हुजूर ने फरमाया कि औरत चार काम करे जन्नत में जाए, औरत चार काम करे जन्नत में जाए। कितना आसान है, चार काम करना तो आसान है, ये अपनी ख्वातीन को बताए। लेकिन मुझे लगता है कि चार कामों में से कोई भी काम नहीं हो रहा है हमारे घर में। तो हुजूर ने फरमाया जब औरत बालिग हो जाए तो सबसे पहले नमाजों की पाबंदी करे। नहीं हो रही, 8 बजे, 7 बजे, 9 बजे सो के उठ रहे, 9 बजे, 8 बजे सो के उठ रहे। हमारा घरों का हाल ये, अगर हमारा घरों का ये हाल रहा तो मैं चाहे कितनी भी नमाज पढ़ लूँ, मेरी बीवी की वजह मेरी जो है जन्नत के दरवाजे बंद हो जाएंगे मेरी बीवी की वजह से, और मेरी ही बीवी की वजह से, बेटी की वजह से जहन्नुम अल्लाह ताला मुझे भेज देंगे। सबसे पहले हुजूर ने फरमाया कि नमाज पढ़े। दूसरा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बालिग हो जाए, बड़ी हो जाए तो रोज़े रखे। कितना आसान है, दो काम बिल्कुल आसान है। तीसरा हुजूर ने फरमाया कि जब औरत की बालिग हो जाए, बड़ी हो जाए तो अपनी इज्जत की हिफाजत करे। आज कॉलेज के नाम पर क्या क्या हो रहा है, आज बाहर आवारा फिरने के वास्ते लड़कियाँ हमारे अपने वालिदैन की मुखालिफ हो गई, अपने वालिदैन के मुखालिफ, कि हमारे को बाहर नहीं जाने दे रहे, कॉलेज नहीं पढ़ने दे रहे, हॉस्टल में नहीं रहने दे रहे। ये इस्लामी ज़िंदगी नहीं है, इस्लामी तालीमत नहीं है। पहला नमाज, दूसरा रोज़ा, तीसरा अपनी इज्जत की हिफाजत करे, अपनी नज़रों की हिफाजत करे, किसी गैर महरम की तरफ देखना भी नहीं है। हुजूर ने इरशाद फरमाया ना तो सबसे बेहतरीन औरत को रहें, सबसे बेहतरीन औरत, तो सहाबा जवाब नहीं दे सके, तो फातिमा ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन औरत वो है जो ना किसी गैर महरम को देखा, ना खुद को किसी गैर महरम को दिखाए, ये सबसे बेहतरीन। चौथी हुजूर ने फरमाया, चौथी चीज़ जो आदमी औरत काम करे और जन्नत में चले जाए वो है अपने शोहर की खिदमत, कि अपने शोहर की खिदमत करे और जन्नत में जाए। ये हमसे नहीं हो रहा, आज हमारी औरतों से यह नहीं हो रहा, सब हो रहा, शोहर की खिदमत नहीं हो रही। जो शादी होती है ना वो दो ख़ानदान को मिलाने के वास्ते, मोहब्बत के वास्ते, नस्ल बढ़ने के वास्ते होती है। आज शादी होती है तो ऐसा लगता है कोई बस कोई मुसीबत टूट पड़ी है। शादी के चंद दिन के बाद, महीने नहीं, महीने तो बहुत दूर की बात है, चंद दिन होते हैं शादी के बाद दोनों में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, वो इससे राज़ी नहीं, वो इससे राज़ी नहीं, पूरी ज़िंदगी जो है नाराज़गी में जाती है। हुजूर ने फरमाया जिस शोहर का जिस औरत का इस हाल में इंतकाल हो जाए कि उसका शोहर उससे नाराज़ है, उसका शोहर उससे नाराज़ है, इस हाल में इंतकाल हो जाए, तो वो औरत चाहे कितनी भी तहज्जुद पढ़ने वाली हो, कितनी भी नमाज पढ़ने वाली हो, मरने के फौरन बाद जहन्नुम में है। जिस औरत का इस हाल में इंतकाल हो जाए कि उसका शोहर उससे नाराज़ है। एक मरतबा हज़रत अली हज़रत फातिमा की थोड़ी बात पर झगड़ा हुआ। ये हज़रत अली हैं, ये कौन है? हज़रत अली, बोले ज़रा, सो गए शायद, हज़रत अली है ये। तो झगड़ा हुआ, ऐसा झगड़ा नहीं हमारे जैसा गिरेबान पकड़ी दो, नहीं तेरे बाप ऐसा, तेरी माँ ऐसी, ऐसी नहीं, थोड़ी कोई ऊँच नीच हो गई तो हज़रत फातिमा ने फ़ौरन माफ़ी मांग ली। फ़ौरन का मतलब एक दो मिनट भी नहीं, झगड़ा हुआ माफ़ी मांग ली। तो माफ़ी मांगने के बाद दिल में ख्याल आया कि मैंने माफ़ी तो मांग ली है और शोहर से लड़ाई भी की है, झगड़ा हुआ है, तो इन्होंने तो मुझे माफ़ कर दिया। माफ़ी मांग ली और उनसे कहा तुमने मुझे माफ़ कर दिया है? कहा माफ़ कर दिया। तो इनको यकीन नहीं हुआ कहीं ऐसा ना हो, अब आजकल तो हम लोग गलती कर रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं और सोच है मैं बाद में माफ़ी मांग लूँगा, भाई अल्लाह ने माफ़ नहीं किया तो मेरी तौबा कबूल ही नहीं हुई तो कहा कि माफ़ कर दिया, हाँ ठीक है माफ़ कर दिया, लेकिन दिल को सुकून नहीं हुआ।
कि इन्होंने तो मुझे माफ़ कर दिया है, कहीं ऐसा ना हो इन्होंने मुझे माफ़ कर दिया है, अल्लाह ने मुझे माफ़ किया हो ना किया हो। तो मैं अपने अब्बा यानी हुजूर के पास जाती हूँ, हुजूर से पूछती हूँ कि हुजूर क्या राय देते हैं। तो हुजूर से, ये बड़ी अजीब बात है, देखो काश कि हमारी औरतों को ये बात समझ में आ जाए, ये सुनाए आप। तो हज़रत फ़ातिमा ने कहा कि अब्बा जान थोड़ी लड़ाई हो गई थी हज़रत अली से, मैंने माफ़ी मांग ली है, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया है। अब मैं इसलिए आई हूँ कि उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया है कि अल्लाह अभी मुझसे राज़ी है या नाराज़ है, अल्लाह मुझसे राज़ी है या नाराज़ है। तो हुजूर ने फरमाया कि उनसे अच्छी तरह माफ़ी मांग ली थी नहीं, कहा कि रसूलल्लाह अच्छी तरह माफ़ी मांग ली थी, यकीन है? कहा कि ठीक, हाँ यकीन है मुझे, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया, मैंने फिर माफ़ी मांग ली। तो हुजूर ने फरमाया, जुमला सुनो आप, अजीब जुमला, हुजूर ने फरमाया तुमने उनसे माफ़ी मांग ली, उन्होंने माफ़ कर दिया, ठीक है, अगर तुम इस हाल में मेरे पास आती कि उन्होंने माफ़ नहीं किया और तुम्हारा इस हाल में इंतकाल हो जाता तो मैं तुम्हारी नमाज जनाजा ना पढ़ाता, मैं तुम्हारी नमाज जनाजा ना पढ़ाता। वो औरत, कभी औरत के मसाइल को पढ़ाएंगे तो मैं बताऊंगा। तो औरत जो है ना, ये फिक्र करे कि कहीं मेरी हरकतों से मेरा शोहर नाराज़ तो नहीं है। अगर शोहर, हुजूर ये अल्फाज हदीस है, हुजूर ने फरमाया चाहे कितनी भी तहज्जुद गुजारो कुछ भी हो, अगर उसका शोहर उससे नाराज़ है और इस हाल में औरत का इंतकाल हो गया, उसके नमाज रोज़े एक तरफ, शोहर को नाराज़ करके आइए डायरेक्ट जहन्नुम में जा। तो औरत का जन्नत में जाना कितना आसान है, नमाज पढ़े, रोज़े रखे, इज्जत की हिफाजत करे, शोहर की इताअत करे। इसलिए हुजूर जब मेराज पर गए थे, हुजूर ने आकर फरमाया मैंने जहन्नुम के अंदर तो आदमी चंद देखे लेकिन औरत तो जहन्नुम से भरी हुई थी। अब आप ये देखें, जब हुजूर का ज़माना है, ये जब हुजूर मेराज पर गए थे, हुजूर का ही ज़माना है ना, हुजूर ने अपने ज़माने की औरतों को सबसे ज़्यादा को जहन्नुम में देखा। क्यों? हुजूर ने फरमाया कि मैंने इसलिए देखा कि वो अपने शोहर की जो है नाफरमानी करती थी, नाशुक्री करती थी, मैंने औरतों को जहन्नुम में देखा। ये हुजूर के ज़माने की है, अब ज़माने का क्या होगा? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे ना, इन्होंने अपने बीवी हज़रत खदीजा की, हज़रत खदीजा ने इनकी बहुत जो बहुत सारी बातें हैं इंशाल्लाह आने जो मेरे को खिदमत है की। और जब हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ तो हुजूर ने उस साल का नाम जो है आमुल हुज़्न रख दिया। तो 12 वफ़ात तो चला गया है, मेरा सवाल ये है 12 वफ़ात के दिन बड़े हुआ करें, ठीक है वह अच्छी बात है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि 12 वफ़ात को आज 5 दिन हो गए, कितने दिन हो गए? आज 5 दिन हो गए, 5 दिन में कितनी नमाज़ें होती हैं? 25 नमाज़ें होती हैं। जो लोग हमें गालियाँ दे रहे हैं, मुखालिफ कर रहे हैं, मैं कहता हूँ उनसे कसम खाकर बताएं, कसम खाकर बताएं, दिल पे हाथ रखकर बताएं, हमें बुरा भला बोलने वाले कसम खाकर दिल पे हाथ रखकर बताएं, खुदा की कसम खाकर कि इन 5 दिनों में उन्होंने कितनी नमाजें पढ़ी है। जुलूस निकालने से पहले हमारे को गाली दे रहे लोग, यह मना कर रहे हैं, भाई हम मना नहीं कर रहे, हम उससे मना कर रहे हैं जो तरीका आपने अपना लिया है। आप मिला तो मनाएं ना, आप मनाएं। आप जब जुलूस में जा रहे हैं तो नमाज पढ़ के जाएं फजर की, जुलूस में जा रहे हैं तो नज़रें नीचे करके जाएं, जुलूस में जा रहे हैं तो अहद कर लें आज के बाद मुझे दाढ़ी रखनी है, जुलूस में जा रहे हैं तो अहद कर लें आज के बाद मुझे कुर्ता पजामा पहनना है, जुलूस में जा रहे हैं तो अहद कर लें आज के बाद मुझे धोखा नहीं देना है, झूठ नहीं बोलना है, जिना नहीं करना है, चोरी नहीं करना है, धोखा नहीं देना है, आज के बाद मैं अपने वालिदैन की खिदमत करूंगा, आज के बाद मैं एक भी नमाज नहीं छोड़ूंगा, इस इरादे से जुलूस में जाए। जुलूस में जाने से पहले हमें यहाँ गाली दे रहे, एक आदमी आया इतवार के दिन सुबह में 8 बजे, तो और सब नमाज कब हुई थी? बोला भी कौन सी नमाज? नहीं आज ईद मिलादुन नबी की नमाज है ना, ईद मिलादुन नबी की कौन सी नमाज भैया, कौन सी नई नमाज है? और कोई नमाज नहीं होती, कैसे हमारे को नमाज नहीं पढ़ने दे रहे, नमाज हो रही ना वहाँ पर। बोला भाई जहाँ हो रही वहाँ पढ़ लो, यहाँ तो नहीं हो रही। तो ये हमारा मतलब ये कहाँ से आ गई बात कि नमाजें हो रही है, कुछ लोग रोज़ा रख रहे। भाई हुजूर ने अपने विलादत के दिन को किस तरह सेलिब्रेट किया है? हुजूर हर पीर को रोज़ा रखते थे। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये बात हजम नहीं होती लोगों से। इसलिए मैं कहता हूँ अगर मोहब्बत करने में सच्चे हो, सच्ची आशिक रसूल हो, हिम्मत है तो हर पीर को रोज़ा रख के दिखाओ। हुजूर हर पीर को रोज़ा रखते थे। साहबा ने पूछा रसूलल्लाह आप रोज़ा क्यों रखते हैं? तो हुजूर ने फरमाया कि मैं इस दिन पैदा हुआ था इसलिए मैं इस दिन रोज़ा रख रहा हूँ। तो सच्चा आशिक रसूल तो वो है जो हर पीर को रोज़ा रख, ये इन लोगों का तो जो है रमज़ान में रोज़ा नहीं रख रहे तो हर पीर को क्या रोज़ा रखेंगे? तो हर पीर को रोज़ा रख मालूम होता। तो इसलिए जो लोग, जिन लोगों ने ये खुराफात किए हैं, मैं तो उनसे कहना चाहता हूँ आप हिसाब लगाएं, आप कसम खाएं कि मैंने 12 रबीउल अव्वल 5 दिन हो गए, आज 17 तारीख है, 5 दिन हो गए, इन 5 दिनों में कितनी नमाज़ें पढ़ी हैं, कितनी नमाज़ें मेरी कज़ा हुई है? आपसे ये पूछा जाएगा? मैं बारहा कहता हूँ जो हमसे पूछा जाएगा आप उस पर मेहनत करें। हुदू सल्ला वसलम हर पीर को रोज़ा रखते थे, आप हर पीर को रोज़ा रखो, हर पीर को रोज़ा रखो। इसलिए चल बातें तो बहुत सारी हैं, अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मालीना इल्ला बिल्लाह।